जंगल किनारे तालाब में एक कछुआ रहता था। तालाब के किनारे पेड़ पर रहने वाले उल्लू से उसकी दोस्ती हो गई। दोनों दोस्त घंटों बात किया करते थे। एक दिन दोनों दोस्त आपस में बात ही कर रहे थे कि इतने में एक बाघ वहां आ पहुंचा। बाघ को देखकर उल्लू चिल्लाया, भागो दोस्त भागो। कछुआ भागा पर अपनी धीमी चाल के कारण तालाब तक पहुंच नहीं सका। बाघ ने एक छलांग लगाई, कछुए को अपने पंजे में दबोच लिया। उसने सोचा आज तो बढ़िया दावत होगी, मगर यह क्या, कछुए ने तो अपना मुख और गर्दन सहित खोल में छुपा लिया। पूरा जोर लगाने के बाद भी कछुए का खोल नहीं टूटा। उसने दांतों और नाखूनों से कछुए को काटने की बहुत कोशिश की, पर कछुए के सख्त खोल पर एक भी खरोंच तक नहीं आई। बाघ बौखलाकर इधर उधर देखने लगा। उल्लू पेड़ की डाली पर बैठकर सब कुछ देख रहा था। उसने बाघ से कहा, बाघ भाई, कछुए का खोल धूप में सूखकर सख्त हो गया है। अगर आप कछुए को तालाब के पानी में कुछ देर के लिए छोड़ दें तो उसका खोल मुलायम और स्वादिष्ट हो जाएगा। बाघ ने सोचा, उल्लू तो समझदार पक्षी है, यह तो ठीक ही बोल रहा है। फिर बाघ ने यह दिखाया नहीं कि उसे कुछ मालूम ही नहीं है। वह गरज कर बोला, तुम मुझे ऐसा क्यों बता रहे हो? मैंने तो कई कछुए इस तरह मुलायम करके खाए हैं। यह कहकर उसने कछुए को उठाकर पानी में फेंक दिया। कछुआ तैरता हुआ तालाब में गायब हो गया और बाघ तालाब के किनारे बैठकर दावत के सपने देखता रह गया। तो इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है, सूझबूझ से कठिन समस्या भी हल हो जाती है।